અમરાવતીના અંજના ગાંવમાં નકલી પ્રમાણપત્ર કૌભાંડની તપાસ હવે ઝડપી બની ચૂકી છે ભાજપના વરિષ્ઠ નેતા કિરીટ હાથ ધરાઈ છે આ સમગ્ર મામલે પણ વધુ પુરાવા કરવામાં આવ્યા છે સોમૈયાએ માલેગાંવ તહસીલદાર સામે લેવાયેલી કાર્યવાહીનું ઉદાહરણ આપતા કહ્યું કે તહસીલદાર કેટલા કર્મચારીઓને ત્યાં સસ્પેન્ડ કરવામાં આવ્યા હતા તેમણે પોલીસ પાસે માંગ કરી કે અંજના ગાંવમાં પણ આવી જ નિષ્પક્ષ તપાસ થવી જોઈએ અને दोषी तो सामने तात्कालिक कार्यवाही करवाना वे समयया स्पष्टता करी कि ये लड़ाई भ्रष्ट अधिकारी उस साम में से जो गैर कायदे सरीते प्रमाण पत्र आपिरया है कुछ जन्म प्रमाण पत्र फर्जी दस्तावेज के आधार पर दिए गए हैं उस संबंध में आज महीने स्वयं अंदन गांव सुरजी में पुलिस स्टेशन में तकरार दाखिल किए सौ पुरावे दिए हैं पुलिस ने मुझे अस्वत्त किया है कि इसके ऊपर जरूर कार्रवाई होगी इसमें तहसीलदार कार्यालय का स्टाफ भी इन्वॉल्व है कुछ तो ऐसे जन्म प्रमाण पत्र दिए गए कि जिस व्यक्ति ने एप्लीकेशन भी नहीं किए जो व्यक्ति कभी आया भी नहीं उसका फोटो भी नहीं है ऐसे बेनामी व्यक्तियों के भी जन्म प्रमाण पत्र निकले हैं मुख्यमंत्री जी ने मुझे आश्वस्त किया है कि महाराष्ट्र में ये जो दो लाख तेबीस हजार एप्लीकेशन आई है सेवेंटी नाइन थाउजेंड को स्टे दिया गया है एक लाख तेईस हजार जो एप्लीकेशन दिए गए उन सब की वापस जांच होगी इसमें जो भी दोषी जाए दोषी पाए जाएंगे उन सब पे कार्रवाई होगी